अगर आप अपने बच्चों को कफ सिरप पिलाते हैं तो हो जाए सावधान। कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप पी के 20 बच्चों की हुई मौत, और इन बच्चों की जो डेथ हो गए बच्चे, उनकी उम्र 5 साल से कम थी। इन बच्चों को खांसी उठ रही थी तो इनके घर वालों ने सोचा कि खांसी उठ रही है तो इनको चलो सिरप पिला देते हैं, तो कोल्ड ड्रिफ्ट नाम का सिरप इन बच्चों को पिला देते हैं। पर जैसे ही बच्चों ने ये सिरप पिया तो इन बच्चों की किडनी फेल हो गई। अब ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि सिरप तो जान बचाता है, पर इसी सिरप ने जान ले ली। तो जब ये सिरप की जांच हुई तो पता लगा कि इस सिरप में एक इतना खतरनाक केमिकल था जिस वजह से किडनी फेल हो गई। WHO ने बोला है कि 0.1% से ज्यादा नहीं होना चाहिए मेडिसिन के अंदर। बट होता क्या है, इस कोरेफ कफ सिरप में इसकी मात्रा 48.6% थी। आधी मात्रा, मतलब जहां पर 0.1% होना चाहिए वहां पर 48.6% था इसके अंदर केमिकल, और उसके बाद डायरेक्ट मौत। बट फाइनली गवर्नमेंट ने अब इस कंपनी का लाइसेंस कैंसिल कर दिया है। बट सवाल फिर भी यही है कि जब सरकार लाइसेंस दे रही थी तो चेक क्यों नहीं किया?